इस बदलते हुए मौसम के कारण अन्वी को हो गई है सर्दी। बचपन में जब मुझे सर्दी हुआ करता था, मम्मी 1 से 2 दिन में ही ठीक कर देती थी। आज उसी होम रेमेडी से अन्वी का भी क्योर करूंगी। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है सरसों तेल, साथ में 2-3 लहसुन की कलियां और थोड़ा अजवाइन को गर्म कर लिया है। मसाज बॉडी को वार्म रखेगा, कंजेशन को कम करेगा, जिससे आपका बेबी अच्छे से ब्रीथ कर पाएगा। अब इसे पैर की तलवे, चेस्ट, नेवल एरिया और बैक पे एक जेंटल सा मसाज देना और ये है जायफल, जिसके बहुत सारे फायदे हैं सर्दियों में। ये नेचुरली गर्म होता है और इसमें फुल ऑफ एंटीऑक्सीडेंट होता है। इसे सिंपली पानी की 2-3 ड्रॉप डाल के अच्छे से घिस लेना है और बेबी के नोज पे, फोरहेड पे और नेवल एरिया में अच्छे से लगाना है। फिर जैसे ही अन्वी को सॉक्स और कुछ गर्म कपड़े पहनाए, उतने में अन्वी मेरी गोद में ही सो गई। अब इस होम रेमेडी का रिजल्ट मैं आपको कल बताती हूँ।